अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। इस चैनल वीडियो में अब हम आपको एक वॉशिंग मशीन ऑटोमेटिक हायर की है, इसकी क्लीनिंग कैसे करते हैं ये हम आपको तफसील से बताएंगे। ये किसी भी वॉशिंग मशीन को आपने जिसको क्लीन करना है तो आपने उसको इसका जो ऊपर वाला कवर होता है वो उतार लेना है जी। ऊपर वाला कवर उतार के आपने इसको इस तरीके से हैंग करके पीछे दीवार के साथ टेक लगा के खड़ा कर देना है। ठीक है, तो ड्रम इसका बाहर निकाल लेना है, पहले फुल बार निकाल लेना, फिर ड्रम बार निकाल लेना। ये चीज़ें तो हर एक को आती हैं, तो इतनी छोटी छोटी के लिए वीडियो बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये देखें, ड्रम बाहर निकाल लिया गया है। तो इसके जो स्क्रू ऊपर लगे होते हैं वो भी खोल के इसके जो अंदर जहाँ पे फ़िल्टर लगा होता है वो भी बाहर निकाल लिया। ये देखें, अब इसको अब हम क्लीन कर रहे हैं ब्रश के साथ। तो इसके ऊपर केमिकल लगाते हैं हम, ख़ास किस्म का। अगर केमिकल आपको चाहिए तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे साथ, व्हाट्सएप पे आपको केमिकल प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो अब ये देखें, ये फ़िल्टर वाली जगह जो है ये भी हमने खोल के अच्छे तरीके से इसको क्लीन कर लिया है। ये देखें, ये इसके अंदर डस्ट वगैरह जो है जमी होती है, कि जब तक ये खोल के ना साफ़ हो तब तक सही तरीके से सफाई नहीं हो सकती इसकी। इस तरह आपने खोल लेना है इसको। ये स्क्रू उसके 4 लगे होते हैं, दोनों साइडों पे 2 लगे होते हैं। ये देखिए, सारा खोल लिया गया है। खोल के इसको अब ये देखें, ये ड्रम ब्रश की मदद से इसको अच्छे तरीके से आपने साफ़ करना है। ये देखिए, अंदर वाली साइड पे भी क्लीन हो गया है। तो केमिकल लगाएंगे तो केमिकल से बिल्कुल A1 क्लीन हो जाता है। अब ये फिटिंग करते वक्त ड्रम बीच में रख के उसकी स्क्रू लगा के, तो इसके ऊपर आपने एक वाशल होती है, बारीक वाशल, ये लाजमी लगानी है। बात करती है अक्सर जो ठीक करने वाले हैं ना हजरात, वो भूल जाते हैं, लेकिन ये लाजमी आपने, ये देखें, ये वाशल है, ये लाजमी लगानी है आपने। इसकी भी साथ फिर जो ऊपर इसका फूल घूमता है वो उसकी पकड़ सही तरीके से होती है, फिर वो लूज़ नहीं होता, अदरवाइज़ ये लूज़ हो सकता है। ये देखें, ऊपर रख के फिर इसको अपने स्क्रू टाइट कर देना है इस तरह। ये देखें, ये हो गया। पहले ड्रम के 4 पेच लगाए हैं, उसके बाद ये स्क्रू को लगा दिया हमने इसका, और इसके ऊपर ये कट बना होता है इसका, ये कट के बीच में रख के आपने लगाना है साइड पे। हल्का सा प्रेस करेंगे तो वो लग जाएगा। ठीक है जी। ये देखें, ये ऊपर वाला इसका ड्रम के ऊपर एक कवर होता है वो भी लगा दिया है। तो ये देखें, स्मूथ चल रही है, अब बेहतरीन, बिल्कुल क्लीन हो गई है। ये एक शॉर्ट वीडियो थी।